तो सूरत महानगरपालिकाए प्राथमिक आरोग्य केन्द्र बनावा माटे निर्णय कर्यो छे। महानगरपालिकाए हवे नवा बांधकाम कर्यु छे तेमां एक करता वधु सुविधा साथे होय तेवुं आयोजन करी रही छे। आयोजनना भागरूपे अनामत प्लॉट पर प्राथमिक आरोग्य केन्द्र सेनेटरी वोर्ड ऑफिस અને બીબીડીસી યુનિટ બનાવવામાં આવશે ત્યારે આ સુવિધા ઉભી કરવા માટે પાલિકાએ ટેન્ડર બહાર પાડ્યા હતા જેમાં 5.35 કરોડના ખર્ચે સુવિધા ઉભી કરવામાં આવશે। આ માટેની દરખાસ્ત આગામી સ્થાયી સમિતિમાં રજૂ કરવામાં આવી છે તેના પર નિર્ણય કરાશે। રાજ્યની 33,000 પ્રાથમિક શાળાઓનું મૂલ્યાંકન ને સર્વે શિક્ષા દ્વારા તમામ જિલ્લાના ડીઈઓને સૂચના અપાઈ છે। અત્યાર સુધી પ્રાથમિક સ્કૂલોનું જ મૂલ્યાંકન થતું હતું ત્યારે હવે રાજ્યની 32,940 પ્રાથમિક અને 1,865 માધ્યમિક સ્કૂલનું મૂલ્યાંકન કરવામાં આવશે। तो राज्य सरकार द्वारा रचवामां आवेली माउंट आबू मॉनिटरिंग कमिटीए माउंट आबू नगरपालिका ने स्वच्छता अंगे नोटिस आपी हती। मॉनिटरिंग कमिटी ना चेयरमैन सुधीर जैन अने कमिटी ना सभ्यो वहेली सवारे पोलो ग्राउंड पर पहोंच्या हता त्यारे आबूना बरकतुल्ला खान स्टेडियम पोलो ग्राउंड नुं निरीक्षण कर्युं। तळावनी सफाई माटे नोटिस आपवामां आवी हती जेमां राजस्थान सरकारनी रूढ़िपेढ़ विभागनी पण बेदरकारी जोवा मळी हती। चीन में ओमिक्रोन नो सब वेरियंट BF.7 कहर वर्तावी रह्यो छे अने झड़पथी लोको ने पोतानी झपेट में लई रह्यो छे त्यारे अंगे बात करता इंडियन मेडिकल एसोसिएशन ना गुजरात स्टेट मीडिया कोओर्डिनेटर डॉक्टर मुकेश महेश्वरीए जणाव्यु हतु के ओमिक्रोन नो सब वेरियंट BF.7 में ओमिक्रोन करता संक्रमण फैलावानी क्षमता वधारे छे। त्यारे चीन नी आवता तमाम मुसाफरो ने फरजियात चेक करवानी तेमज लोकोने जाहेर मेळावड़ा टाळवानी अपील करवामां आवी छे। आगामी 3 महीना सावचेत रहेवानी जरूर छे। सूरत महानगरपालिका संचालित स्मीमेर होस्पिटल में समयांतरे अनेक बेदरकारीना किस्साओ सामे आवता होय छे त्यारे होस्पिटल में बाळकोना आईसीयू वोर्डना गेट पासे तेमज गायनेक वोर्डना दरवाजा पासे श्वान रखड़ता जोवा मळ्या हता। વિડિયોમાં સ્પષ્ટ દેખાય છે કે શ્વાન વોર્ડમાં દર્દીઓ અને તેમના સગા સંબંધીઓની આસપાસ ફરી રહ્યો છે। અમદાવાદ એરપોર્ટ પર વિઝિબિલિટી ડાઉન થતા અનેક ફ્લાઇટોના શેડ્યુલ ખોરવાયા હતા। અમદાવાદથી 16 જેટલી ફ્લાઇટો તેના નિર્ધારિત સમય કરતા 1-6 કલાક સુધી મોડી પડતા 2,000થી વધુ મુસાફરોને ભારે હાલાકીનો સામનો કરવો પડ્યો હતો। દિવસ દરમિયાન ડોમેસ્ટિક એરપોર્ટ ટર્મિનલમાં મુસાફરોની ભારે ભીડ જોવા મળી હતી તેમજ ઘણા મુસાફરો બીજા દિવસની ડેટ ચેન્જ કરાવી ઘરે પરત ફર્યા હતા। મંગળવારે વિધાનસભાનું એક દિવસીય સત્ર યોજાયું હતું જેમાં રાજ્યપાલના પ્રવચનના મુદ્દે વિપક્ષે ભારે હોબાળો કર્યો હતો। રાજ્યપાલના પ્રવચનના મુદ્દે વિપક્ષના સભ્યોએ ચર્ચા કરવા માટે 3 દિવસની માંગ કરી હતી પરંતુ અધ્યક્ષે આજના દિવસે જ ચર્ચા કરવા સૂચના આપી હતી તો અધ્યક્ષના નિવેદન બાદ કોંગ્રેસના સભ્યો નારાજ થયા હતા અને ભારે સૂત્રોચ્ચાર સાથે કોંગ્રેસના 70 ધારાસભ્યો ગૃહ છોડીને બહાર નીકળી ગયા હતા। વિધાનસભાનું એક દિવસીય મળેલી સત્રમાં સુધારા ઇમ્પેક્ટ બિલ રજૂ થયું। શહેરી વિકાસ મંત્રી ઋષિકેશ પટેલે સુધારા ઇમ્પેક્ટ બિલ રજૂ કર્યું હતું તો કોંગ્રેસના નેતા અર્જુન મોઢવાણીયાએ કહ્યું હતું કે ગેરકાયદેસર બાંધકામો હવે આગળ ન બને તેની બિલમાં જોગવાઈની જરૂર હતી। આ બિલ્ડરોને ફાયદો પહોંચાડવા માટેનું આ બિલ છે। તો વડાપ્રધાન નરેન્દ્ર મોદીએ નાગરિકોના પ્રશ્નો રજૂઆતોના ટેકનોલોજીના માધ્યમથી નિવારણ માટે શરૂ કરેલા સ્વાગત પરંપરાને મુખ્યમંત્રી ભૂપેન્દ્ર પટેલે પણ આગળ ધપાવી છે। આ સંદર્ભમાં મુખ્યમંત્રીએ ગુરુવારે 22 ડિસેમ્બર બપોરે 3 કલાકે મુખ્યમંત્રીના જનસંપર્ક કક્ષ સ્વર્ણિમ સંકુલ 2 ખાતે યોજાનાર રાજ્ય સ્વાગત કાર્યક્રમમાં નાગરિકો પ્રજાજનોની રજૂઆતો સાંભળશે। તો વડગામ તાલુકા કોંગ્રેસ દ્વારા રાજ્ય સરકારના મંત્રી જગદીશ પંચાલના નિવેદન મામલે મામલતદારને આવેદનપત્ર આપવામાં આવ્યું હતું। મંત્રી જગદીશ પંચાલ વડગામની પ્રજાની માફી માંગે તેવી મામલતદારને રજૂઆત કરવામાં આવી હતી। થોડા દિવસ અગાઉ મંત્રી જગદીશ પંચાલે વતન વરણવાડ ખાતે કહ્યું હતું કે વડગામની બેઠક ન જીતાડી એનો રંજ છે। વડગામની બેઠકની હાર માટે જવાબદાર હોય એમને રાષ્ટ્ર સાથે ગદ્દારી કરી છે। નોંધનીય છે કે વડગામની બેઠક પર કોંગ્રેસના ઉમેદવારની જીત થઈ હતી જ્યારે ભાજપના મણીભાઈ વાઘેલાની હાર થઈ હતી।
भावनगर पुलिसे आपना प्रमुख गोपाल इटालियानी जूना केस संबंधे धरपकड़ करी जामीन आपी मुक्त कर्या हता। गोपाल इटालियानी धरपकड़ अंगे ईशुदान गढ़वी ट्वीट करी प्रतिक्रिया आपी हती। ईशुदान गढ़वीए भाजप पुलिस नो खोटो उपयोग करे छे तेवो आक्षेप कर्यो हतो। विधानसभा की चूंटणी पूरी थया बाद जामनगर महानगरपालिका की सौ प्रथम सामान्य सभा योजवामां आवी हती। आ बैठक में मेयर बीनाबेन कोठारीए जामनगर शहर ने स्मार्ट सीटी दरज्जो मळे ते माटे चाली रहेला ऑनलाइन केम्पेन में वधु लोको जोड़ाय ते माटे लोकोनी अपील करी हती। तो अधिकारी और कोर्पोरेटरोए स्मार्ट सीटी संदर्भे प्लेकार्ड साथ शपथ लीधा हता। अंबाजी मंदिर में पुजारी ना हकनो विवाद हाईकोर्ट में पहुंचो त्यारे माताजी नी पूजा सहित गुप्त पूजा नो वारसागत अधिकार होवानी अरजदारे कोर्ट में रजूआत करी। तो एक ज परिवार ना अलग अलग सभ्यों ने वारफरती पूजा नो अधिकार होवानी पण अरजदारे रजूआत करी। तो हाईकोर्टे राज्य सरकार बनासकांठा कलेक्टर अने अन्य पक्षकारों ने नोटिस इश्यू करीने 12 जानुआरी सुधी में आ अंगे जरूरी निर्णय लेवा माटे सरकार ने ताकीद करी छे। तो गुजरात ना पालीताणा खाते आवेला जैन मंदिर में हुमला की घटना तोड़फोड़ना विवाद बाद जैन समाज की लागणी दुभाई छे त्यारे मोरबी में पण जैन समाज रेली काढ़ी ने कलेक्टर ने आवेदन पत्र आप्यो। मोरबी जैन समाज पालीताणा यात्राए जाए त्यारे कोई वस्तु न खरीदवा रेस्टोरेंट में न जवा अने स्थानिक वाहन के होटल नो उपयोग न करवानो संकल्प कर्यो छे। पालनपुर में जैन समाज रस्ता पर उतरिया था त्यारे पालीताणा में असामाजिक तत्वों द्वारा देरासर में करवामां आवेली तोड़फोड़ विरोध करवामां आव्यो हतो। पालनपुर में जैन समाज गठामण दरवाजा थी कलेक्टर कचेरी सुधी रेली योजी हती। जैन समाज जिला कलेक्टर ने आवेदन पत्र आपीने असामाजिक तत्वों सामे कड़क कार्यवाही करवानी मांग करी हती। तो जो मांग नहीं स्वीकाराय तो जैन समाज हिंसा नो मार्ग छोड़वानी चीमकी पण उच्चारी हती। तो नसवाड़ी सिविल कोर्ट ना वकीलों हड़ताल पर उतरी ने मामलतदार ने आवेदन पत्र आप्यो हतो। वकील मंडल ना मंत्री साथे छोटाउदेपुर एसओजी पीएसआई ना तोछड़ा वर्तन ने लईने वकीलों अचोक्कस मुदत नी हड़ताल पर उतरी गया हता। तो पीएसआई सामे कार्यवाही न कराय त्यां सुधी वकीलों हड़ताल पर रही अलग अलग धरना प्रदर्शन कार्यक्रम नु आयोजन कर्यु छे। ધ્રાંગધ્રામાં કરણીસેના એક ક્ષત્રિય પરિવારના ઘરમાં ઘૂસીને ટોળાએ કરેલા હુમલા મામલે મામલતદારને ડીવાયએસપીને આવેદનપત્ર પાઠવ્યું હતું। કરણીસેનાએ હુમલાખોરોને ઝડપી પાડવાની માંગણી કરી હતી। કરણીસેનાએ શહેરના ચરમાડિયા ગ્રાઉન્ડ ખાતે સભા પણ યોજી હતી। तो भावनगर में जीएसटी विभाग द्वारा 54 व्यापारी जीएसटी नंबर रद्द करमाणिक व्यापारी ने तंत्रए नोटिस पाठी थी। जीएसटी विभाग द्वारा बोगस बिलिंग खोटी वेराशाख सहित गैररीति पगला लेवा कामगी हाथ धराई थी जेने लईने साचा व्यापारी में भारे रोष जो तंत्र द्वारा खरा व्यापारी ने चकासणी कर नंबर रिवॉल्व कर बाहेधरी आप। तो सुरेन्द्रनगर जिला में चड्डी बनियानधारी गैंग नो आतंक यथावत जोवा मळी रह्यो छे त्यारे लींबड़ी में जगदेश आश्रमे चड्डी बनियानधारी गैंग त्राटकी हती। समग्र सौराष्ट्र में ब्रह्म समाजना सौथी मोटा आस्थाना केन्द्र ने तस्करोए निशान बनावता चकचार मच्यो हतो। तस्करोए दानपेटी तोड़ीने लाखों रूपयानी चलनी नोटोनी उठांतरी करीने फरार थया हता त्यारे चोरीनी समग्र घटनाना सीसीटीवी फूटेज पण सामे आव्या छे। पोलीसे सीसीटीवीना आधारे तपास हाथ धरी छे। कल्याणपुर तालुकाना नावदरा बंदरेथी चोरायेला बोट अने मुद्दामाल मामले आरोपी ने ओखा मरीन पोलीसे झड़पी पाड्यो हतो। ओखा मरीन पोलीसे समग्र मामले दरियामां समियाणी टापू पासेथी आरोपी ने झड़पीने कार्यवाही हाथ धरवामां आवी हती। तो कागवड़ जेतपुर वच्चे एक युवके गुड्स ट्रेन नीचे पड़तू मूकीने आपघात करी लीधो। तो बिपिन बगड़ा नामना आ 23 वर्षीय युवके ट्रेन आवता जोईने बाइक साइड में मूकीने ट्रेन नीचे जंप लावी दीधुं हतुं। घटना बनतानी साथे स्थानिक वीरपुर पोलीस घटनास्थले पहोंची हती अने मृतकना आपघात अंगेना कारणोनी तपास हाथ धरी हती।
तो राजकोटना जिला गार्डन चौक विस्तार में चा पीवा जेवी सामान्य बाबते हनीफ जुनेजा नामना शख्स की घातक हथियार घा झींकी ने हत्या कर दवाई। घटना बनतानी साथे ज पुलिस नो काफलो घटनास्थले पहुंच्यो हतो ने हत्या अंगे वधु तपास हाथ धरी हती। तो छोटाउदेपुर ना पावीजीतपुर में एसटी बस की महिला कंडक्टर की बस में ज हत्या कर दी। तो आ घटना भिखापुर गामे बनी हती, त्यारे पत्नी ना चारित्र पर शंका राखी पुलिसकर्मी पतिए ज पोतानी पत्नी नी हत्या करी नाखी। तो पत्नी नी हत्या कर्या बाद आरोपी पति बस में ज बेसी रह्यो हतो। पुलिसे आरोपी अमृत राठवा ने धरपकड़ करीने आगळनी कार्यवाही हाथ धरी छे। अमदावादना बोपलघूमा रोड पर मंगलवारे थयेला हिट एंड रन केस में पुलिसे कार चालक मयूर पटेल की धरपकड़ करी। कसरत करी रहेला आरएसएस ना स्वयंसेवक ने कचड़ता तेमनु मौत निपजू हतु अने कार चालक कार मुकीने फरार थयो हतो। जेतपुर में शनिवार रात्र देशी दारू साथ 3000 लीटर शंकास्पद केमिकल झड़पायो हतो। हवे फरीथी 2000 लीटर केमिकल मळता पुलिस सतर्क बनी छे। पुलिसे समग्र पंथकना बुटलेगरो पर घोष बोलावानु शुरू कर्यु छे। नकली पेढ़ीना नामे बुटलेगर केमिकल मंगावता होवानो धड़ाको पण थयो छे। तो सूरत में ड्रग्स माफिया सामे छेड़ायेला अभियान ने सफलता मिली रही छे। क्राइम ब्रांच की टीमें सीमाड़ा पुलिस चेकपोस्ट पास 1.94 लाख की किमत 19.45 ग्राम साथ बे आरोपी की धरपकड़ करी। तो पुलिसे आरोपी शैलेष पटेल ने कमलेश चोवटिया पास 1 लाख की वधु की रोकड़ और कार सहित 4.30 लाख नो मुद्दा माल कब्जे कर्यो हतो। तो गोंडल ने जेल फरी एक बार चर्चा में आई छे। गोंडल ने सब जेल नो हवलदार लांच लेता झड़पायो हतो। तो हवलदार जगदीश सोलंकी ने रूपया 3500 की लांच लेता एसीबीए झड़पी पाड्यो हतो। जेल में कैदी ने मोबाइल उपयोग करवा देवा माटे लांच मांगी होवानो आरोप छे। गोंडल सब जेल अगाउ जलसा कांड माटे पण विवाद में आवी चुकी हती। तो बोटादना राणपुरा जावेद चुड़ेसरा नामना कन्या शाळाना शिक्षक सामे गंभीर आक्षेप थया छे। आ शिक्षके विद्यार्थीनी निछेड़ती अने बेभस चेंचाड़ा कर्या होवानो आक्षेप सामे पोलीसे फरियाद थता पोलीस पोक्सो सहितना कलमो लगावीने फरियाद नोंधवामां आवी छे। तो बोटादना राणपुरमां शिक्षक जगत ने शर्मसार करतो किस्सो प्रकाश में आव्यो। राणपुरनी कन्या शाळामां फरज बजावता शिक्षक जावेद चुड़ेसराए विद्यार्थीनी साथे चेंचाड़ा करीने बेभस मांगणी करी छेड़ती करी हती। समग्र घटना ने लईने विद्यार्थीनीना पिताए पोलीस ने जाण करी हती। बनाव ने लईने पोलीसे शिक्षक विरुद्ध पोस्को अने छेड़तीनी फरियाद नोंधीने कार्यवाही हाथ धरी। अरवलीना भिलोड़ा मस्जिद पास आवेला वांघा पास थी लटकती लाश मिली आवी हती। वहली सवारे लटकती हालत में युवती की लाश मिली आता चकचार मची गई हती। तो भिलोड़ा पुलिस घटनास्थले पहुंची ने तपास हाथ धरी। युवती ना मौत नु कारण अकबंध जोवा मळ्युं छे। अमदावाद में नॉर्थ गुजरात स्टेट पावर लिफ्टिंग कॉम्पिटिशन नु आयोजन करवामां आव्युं जेमां दर्शन कारेलिया सफलता मेळवी छे। दर्शने 93 किलो की केटेगरी में डेडलिफ्ट 215 किलो में प्रथम क्रमांक हासिल कर्यो छे। आ पहला दर्शने मिस्टर नॉर्थ गुजरात 2019 अने स्टेट पावरलिफ्टिंग कॉम्पिटिशन में सफलता मेळवी हती। तो बीजी तरफ दर्शन कारेलियाए घणा फिटनेस प्रेमीओनी बॉडी ट्रांसफॉर्म करीने लोकोना सपना पूरा कर्या छे। ढांगंद्रानी तपोवन विद्यालय में फायर सेफ्टी साधनों की चकासणी और मॉक ड्रिल नु आयोजन करवामां आव्युं हतुं, जेमां धोरण 1 થી 12 में अभ्यास करता विद्यार्थियों ने फायर सेफ्टी नु ज्ञान अपायुं हतुं। विद्यार्थियों सामे गैस सिलिंडर तथा डीजल पेट्रोल नी आग सामे नगरपालिका पासे केवा प्रकारना साधनों छे अने तेनो उपयोग कई रीते कराय छे ते प्रकारनुं ज्ञान बाळकोने पूरुं पाडवामां बाळकोने प्रशिक्षण करवामां आव्या हता। तो आ तके ध्रांगध्रा नगरपालिकानी फायर टीम हाजर रही थी।